हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर से होंगे। आज की वीडियो है वीवो ऑल डिवाइसेस एंड्रॉयड 13 FRP लॉक। चलिए बाईपास करते हैं। डोंट कॉपी, यहाँ से गूगल अकाउंट पे टैप करेंगे। तो ये रहा गूगल लॉक। वी कैन सी गूगल लॉक। लेट्स बाईपास इट। बैक जाएंगे होम स्क्रीन पे। आपके पास सिम होना चाहिए जिस पे पिन लॉक इनेबल हो। आपने सिम को फ़ोन में इंसर्ट करना है। अब तो ये रहा। अब आपने सिंपली सिम को हमने रिमूव करना है वापस। तो ये रहा। अब आपने यहाँ से ऊपर करना है। यहाँ से आपने टाइप एनी नंबर, यहाँ से आपने सेंड अ मैसेज। यहाँ पर आपने टाइप करना है www.youtube.com। आपने इस लिंक को यहाँ पे टाइप करना है, सेंड करना है। अब आपने YouTube पे क्लिक करना है। तो हमारे पास YouTube ओपन हो चुकी है। सिंपली यहाँ से आपने प्रोफाइल पे टैप करना है, सेटिंग्स पे जाएंगे, यहाँ से अबाउट पे जाएंगे, यहाँ से YouTube टर्म्स ऑफ सर्विस। तो हमारे पास ग्रुप ओपन हो चुका है। एक्सेप्ट करेंगे, नो थैंक्स। अब आपने यहाँ सर्च करना है एड्रोम बाईपास। ये रहा। यहाँ से साइट को ओपन करेंगे। अब अपने सेटिंग पे जाना है। आपने यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, यहाँ से आपने एजी टच, इसको आपने इनेबल करना है। अब आपने कस्टमाइज मेन्यू पे टैप करना है। यहाँ आपने ऐड करना है एजी शेयर को। ये रहा। अब यहाँ से आपने जाना है बैक, होम स्क्रीन पे जाएंगे। अब आपने यहाँ टैप करना है, स्लाइड करना है यहाँ से एजी शेयर। सिंपली इसे ओपन करना है, एग्री करेंगे। अब आपने यहाँ से स्टार्ट पे टैप करना है, यहाँ से फ़ोन क्लोन करना है, यहाँ से न्यू फ़ोन करना है। अब यहाँ से आपने एंड्रॉयड करना है, गॉट इट करना है, अलाउ करेंगे, इसको भी अलाउ करेंगे। आपने अब आपके पास सेकंड फ़ोन होना चाहिए जिस पे आपने प्ले स्टोर पे जाके एजी शेयर और एक्टिविटी मैनेजर, इस दो ऐप को आपने डाउनलोड करना है। ये आप देख सकते हैं, एक्टिविटी लॉन्चर और एजी शेयर। तो चलिए एजी शेयर को ओपन करते हैं। यहाँ से एग्री करेंगे, स्टार्ट करेंगे। यहाँ से फ़ोन क्लोन करना है आपको, यहाँ से आपने ओल्ड फ़ोन करना है, गॉट इट करना है, अलाउ करेंगे। यहाँ से आपने इसको टर्न ऑन करना है। ब्लूटूथ हॉटस्पॉट को आपने इनेबल करना है। अब इस QR कोड को आपने स्कैन करना है FRP लॉक फ़ोन से। तो आप देख सकते हैं हमारे पास फाइल्स रिसीव हो रही है। इसे गॉट इट करेंगे, अलाउ करना है। आपने इन सब को अनचेक करना है। ऐप्स ओपन करना है, यहाँ से एक्टिविटी लॉन्चर, इसको आपने सेलेक्ट करना है, ओके करना है, स्टार्ट फ़ोन क्लोन पे टैप करना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक्टिविटी लॉन्चर रिसीव हो चुका है। ऐप्स पे टैप करेंगे, यहाँ से इसको ओपन करेंगे, ओके करेंगे।
अब आपने एंड्रॉयड सेटअप यहाँ टैप करना है, आपने स्क्रॉल डाउन करना है। ये आप देख सकते हैं, आपने यहाँ पे टैप करना है। अब आपने यहाँ से स्टार्ट पे टैप करना है, स्किप करना है। आपने यहाँ से नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करेंगे। आपने नो केबल करना है, कॉपी विदाउट केबल करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। अब आपने यहाँ टैप करना है गूगल अकाउंट पे, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। अब आपने इस सेकंड फोन से गूगल पे जाना है। आप यहाँ टाइप भी कर सकते हैं, बोल भी सकते हैं। आपने यहाँ पे टाइप करना है सेटअप माय डिवाइस, सेटअप माय डिवाइस। तो ये रहा। अब आपने यहाँ से नेक्स्ट करना है। यहाँ से भी नेक्स्ट करना है, कॉपी करना है। तो हमारे पास अकाउंट कॉपी हो रहा है। अब इस फ़ोन का जो जीमेल अकाउंट है, इसका पासवर्ड आपने यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं। तो हमारे पास आप देख सकते हैं कंटिन्यू का ऑप्शन आ चुका है। तो आपने यहाँ से डोंट कॉपी करना है, डोंट कॉपी भी टाइप करेंगे। तो ये हो गया। अब यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। ये आप देख सकते हैं, एक्सेप्ट करेंगे। अब आपने यहाँ से जाना है बैक, होम स्क्रीन पे जाएंगे। चलिए फ़ोन को सेटअप करते हैं। आपने होम स्क्रीन पे आना है, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, डोंट कॉपी करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे पास अकाउंट ऐड हुआ, FRP अनलॉक हो चुकी है। वेरी इजी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि आपको यहाँ से आपने कंटिन्यू करना है। यहाँ से आपने स्किप करना है, इसको भी स्किप करेंगे, स्किप करेंगे, नो थैंक्स, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। और यह रहा हमारा फ़ोन इजीली बाईपास हुआ वीवो एंड्रॉयड 13। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।